الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همسه ونفسه ونفسه أما بعد تمام طرح کی تعریفیں ہم شکر استاد کے لیے جو ہم سب کا خالق ہے مالک ہے رب ہے رب العالمین ہے اس کائنات کا رب ہے جو موجود ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا اور تمام تعریفیں استاد کے لیے جس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا جس نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا جس نے ہماری رہنمائی کے لیے انبیاء کرام بھیجے رسول بھیجے جس نے ہماری رہنمائی کے لیے کتاب بھیجی جس نے ہمیں سیدھا راستہ دکھلایا تمام طرح کی تعریفیں اس رب کے لیے ہیں جو اس کا حقدار ہے. آج ہم اسی ذات کے بارے میں پڑھنے لگے ہیں کہ اس ذات کا وہ ذات کون ہے, وہ اللہ تعالیٰ ہے, کہ ہم اللہ تعالیٰ کا ادب جو ہے وہ کس طرح سے کر سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے ادب میں کیا کیا کچھ آتا ہے, اور یہاں یہ بھی سوال ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ادب پر پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے. تو اس پر آج ہم بات کریں گے. سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ادب سے مراد کیا ہے. اللہ تعالیٰ کے ادب سے مراد اس کے احسانات کو دل سے تسلیم کرنا ہے اور زبان سے اس کی حمد و ثنا بیان کرنا ہے جو اس کی شان کے مطابق ہو. اس سے مراد اپنے اعضاء کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لگائے رکھنا ہے. دوبارہ سے آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے ادب سے کیا مراد ہے. اللہ تعالیٰ کے ادب سے مراد یہ ہے کہ اس کے احسانات کو دل سے تسلیم کیا جائے, اور احسانات کو تبھی تسلیم کیا جا سکتا ہے جب آپ اللہ تعالیٰ کے احسانات کو سمجھیں, اس پہ غور و فکر کریں, اس کو کاؤنٹ کریں, پھر آپ کو احساس ہوگا کہ کتنے ایسے اللہ تعالیٰ کے احسانات ہیں مجھ پر جن پر شاید میں نے کبھی شکر کیا ہی نہ ہو. یا اگر آپ کاؤنٹ کرنے لگیں تو آپ کو احساس ہوگا کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ کے بہت سے احسانات ہیں. اور پھر کیا ہے, اس کے بعد آپ کی زبان خود اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرے گی, ثنا بیان کرے گی, شکر بجا لائے گی, اور اس میں کیا ہوگا, پھر آپ کے اعضاء جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لگ جائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کا ادب ہے. اور اللہ تعالیٰ کی بے ادبی سے کیا مراد ہے, اس کے بالکل اپوزٹ چلے جائیں کہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کا انکار کرنا اور اس کی ناشکری کرنا, یہ اللہ تعالیٰ کی بے ادبی میں آتا ہے. جیسے سورہ نوح میں آتا ہے, مالکم لا ترجون للہ وقارا وقد خلقکم اطوارا, تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے تم کسی وقار کی توقع نہیں رکھتے, نہ کہ اس نے تمہیں طرح طرح سے پیدا کیا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ سے نا امید ہو جانا, تو اللہ تعالیٰ سے نا امیدی جو یہ بے ادبی میں آتی ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ ہم اکثر ایسا ہو جاتے ہیں, کوئی دعا ہم بار بار کر رہے ہیں اور بلکہ بہت جلد باز ہیں ہم. اللہ تعالیٰ نے ہمارے بارے میں قرآن میں بتایا کہ انسان بہت ہی ناشکر بہت جلد باز ہے. تو کیا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہماری تو دعائیں ہی نہیں سنی جاتی, یا میری تو دعا قبول ہی نہیں ہونی, یا ہم خود ہی سے کہہ رہے تھے اللہ تعالیٰ سے مجھ سے ناراض ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ سے نا امیدی اور یہ بدگمانی یہ بے ادبی میں آتا ہے. اللہ تعالیٰ سے کبھی بدگمانی ہونا چاہیے, اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہو, اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اچھا گمان رکھنا چاہیے, اور اللہ تعالیٰ سے نا امید ہونا یہ بھی بے ادبی میں آتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ سے بھاگنے کی کوشش کرنا, اپنے معاملات اس کے سپرد نہ کرنا, یعنی ہر چیز کو سمجھنا کہ یہ تو سب میرے ہی پلاننگ کے تحت ہے, یا میرے ہی انتظامات ہیں, یا میری ہی صلاحیتیں ہیں جن کے تحت میں سب چیزوں کو لے کر چل رہا ہوں. تو یہ اللہ تعالیٰ سے بھاگنے کی کوشش ہے, اپنے معاملات اس کے سپرد نہ کرنا, تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بے ادبی میں آتا ہے. بدگمان ہونے والا شخص جو ہے وہ نافرمانی اور بغاوت کرتا ہے. اور اسی طرح سے بے ادبی میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ گمان رکھنا کہ اللہ تعالیٰ اطاعت اور عبادت قبول نہ کرے گا, یہ بے ادبی ہے. اکثر لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے ایسے کہتے ہیں کہ ہم تو عبادت کرتے ہی نہیں ہیں, پتہ نہیں قبول ہوگی بھی کہ نہیں, ہمارے تو گناہ اتنے. یا پھر کچھ اگر کرتے ہیں تو وہ بھی اس یقین کے ساتھ نہیں ہوتے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول کریں گے,
वो शक की बिना पर जाते। तो ये भी बेहतरीन में आता है कि आप अल्लाह ताला के लिए खास किस्म से अमल करें और फिर आप कहें कि अल्लाह ताला ने कबूल ना किया। अल्लाह ताला तो बहुत कदरदान है, अल्लाह ताला ने खुद अपनी सिफत बयान की कि मैं कदरदान कदरदानी करता हूँ, छोटे से छोटी नेकी को भी अल्लाह ताला जो याद रखते हैं उसे लिख लिया, और क्यामत के दिन वो हमारे सामने लाई जाएगी। फिर अल्लाह ताला के अदब की जरूरत पे बात करते हैं कि जरूरी है या नहीं। अल्लाह ताला का अदब इसलिए ज़रूरी है, लाजिम है हम पर, कि वो इंसान का खालिक है, मालिक है, राजिक है, वारिस है। तो फिर हम किस तरह से अल्लाह ताला का अदब ना करें, कैसे अल्लाह ताला की बेअदबी कर लें जब हम मोहताज ही उसके हैं, हम फकीर हैं। फिर अल्लाह ताला का अदब इसलिए भी ज़रूरी है कि इसने के इंसान पर बेशुमार नेमतें और एहसानात हैं। अब देखिए अल्लाह ताला ने कितनी ज्यादा नेमतों से हमें नवाजा है। हमारी आंखें देखी, अल्लाह ताला ने कितनी खूबसूरत आंखें बनाई जिनसे हम देखते हैं। और अगर आप देखें चंद सेकंड के लिए आंख बंद करके देखें, आपको हर चीज, हर दुनिया अंधेरा लगेगी, सब एकदम आपके लिए खत्म हो जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें देखने के लिए आंखें अता की, क्या ये अल्लाह का एहसान नहीं है, अल्लाह की नेमत है यहाँ पर इतनी बड़ी। फिर अल्लाह ताला ने कान दिए, मैं बोल रही हूँ, आप सुन रहे हैं, कितनी बड़ी नेमत है। जो बोल नहीं सकते, जो सुन नहीं सकते, उनके लिए कितना मुश्किल है अपनी बात को, अपने एहसास को बयान करना। फिर अल्लाह ताला ने बोलने की नेमत दी, हम बोल सकते हैं, इजहार कर सकते हैं, हमें हाथ दिए, हम अपने हाथों से कितने काम करते हैं। अगर थोड़ा सा हमारी एक भी उंगली पे जख्म आ जाए तो हमारे लिए काम करना मुश्किल हो जाता है। अल्लाह ताला ने चलने के लिए टांगे दी हैं, सोचने के लिए अकल दी है। ये तो वो नेमतें हैं जो हमारे जिस्म के अंदर है। अगर हम यही काउंट करने लगे तो शायद हम काउंट ना कर पाए। उसके अलावा दुनियावी एतबार से अल्लाह ताला ने हमें कितना कुछ अता किया, हमें अल्लाह ताला एक के बाद एक स्टेप चढ़ाते आए। हमने स्कूल से कॉलेज का सफर किया, यूनिवर्सिटी का सफर किया, कोई आपने से उस्ताद होगा, कोई आपने से माँ होगी, कोई किस दर्जे पे है, कोई किस दर्जे पे है, कितना कुछ आपकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने आपको दिया। लेकिन हम उस पर उदास हो जाते हैं जो हमने मांगा और हमें अभी तक नहीं मिला। हम उसको ही कोसते रहते हैं कि वो हमें क्यों नहीं मिला। बहुत बार ऐसा होता है कि हमें किसी चीज़ के बारे में ना सिर्फ हमारे दिल में ख्याल आया होता है, हमने बाकायदा उसके लिए दुआ नहीं की होती तो वो हमें मिल जाती है। और आप देखिए ये अल्लाह ताला की नेमत नहीं है कि हम सब बैठे अल्लाह ताला के बारे में बातचीत कर रहे हैं। फरिश्ता ने हमें इस वक्त घेर रखा है, वो हमारे लिए दुआएं कर रहे हैं। कितनी बड़ी नेमत है, कितना बड़ा एहसान है अल्लाह ताला का। फिर अल्लाह ताला का अदब इसलिए भी ज़रूरी है कि वो कादिर है और इंसान उससे बाहर कहीं नहीं जा सकता। खुद अल्लाह ताला कुरान पाक में कहते हैं कि ऐ ग्रोह जिन्नो, अगर तुम ताकत रखते हो तो फिर बाग देखो, जमीन आसमान के किनारों से निकल कर देखो, नहीं निकल सकते, उसके लिए बहुत जोर चाहिए। भाग ही नहीं सकते हम अल्लाह ताला से, बाकर कहाँ जाएंगे, कोई ऐसी जगह ही नहीं है। तो फिर इंसान जब है ही नाकिस, है ही कमज़ोर, है ही फकीर, तो क्या ही अच्छा हो कि वो अपने मालिक को मालिक समझ ले, उसका अदब करे। अल्लाह ताला का अदब इसलिए भी ज़रूरी है कि उसकी पकड़ बहुत सख्त और इंतकाम शदीद है। अल्लाह ताला ने अपनी रहम दिली का भी तो रहम का तारुफ करवाया, अल्लाह ताला की सिफत रहमान और रहीम है। और अल्लाह ताला की बहुत सी ऐसी सिफात हैं जो शफ़क़त के एतबार से हैं, रहमत के एतबार से हैं। लेकिन दूसरी जानिब अल्लाह ताला ने यह भी कहा कि मेरी पकड़ बहुत सख्त है और मेरा इंतकाम बहुत शदीद है। अस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए। हम कभी भी अल्लाह ताला के सामने मुकाबले के लिए नहीं डरते, हम तो कमज़ोर बनते हैं। हम अल्लाह ताला से डरते हैं तो बुरूज के अंदर आयत नंबर 12 में ही आते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा कि मेरा इंतकाम जो है वो सख्त है। जो शख्स ये सोचता है वो अपने मामला फिर अल्लाह ताला के खुद भर देता है। जब वो अल्लाह ताला को कवी, ताकतवर, इंतकाम लेने वाला, मालिक, कादिर समझता है तो फिर क्या इंसान फौरन अपने अंदर आजिज़ी महसूस करता है। तकब्बुर अल्लाह की सिफत है, इंसान की सिफत आजिज़ी है। फिर अल्लाह ताला के अदब के तकाजे अगर हम देखें, अल्लाह ताला के इनामात और एहसानात पर गौर फिक्र किया जाए, क्योंकि जब तक हम गौर फिक्र नहीं करेंगे ना, तब तक हमें पता ही नहीं चलेगा हमारे पर अल्लाह ताला के कौन से इनामात या कौन से एहसानात हैं। मुमकिन हो तो आप लोग जरूर बैठ कर लिखना कुछ शुरू कीजिएगा, अपनी डायरी नोट कीजिएगा, उस पर लिखते जाइएगा, लिखते जाइएगा।
कौन कौन से एहसानात हैं, कौन कौन सी नेमतें हैं आपके ऊपर। तो आप खुद ब खुद जब लिखने के बाद आप देखेंगे तो स्टॉप ही नहीं हो रही है, आप खुद अल्लाह ताला की हम्द बयान करने लगेंगे, उसको शुक्र अदा करने लगेंगे और अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी से गिड़गिड़ाएंगे आप, शायद आपकी आंखें आंसू भी बहाने लगे इस शुक्र में कि अल्लाह ताला ने मुझ पर इतनी एहसानात की और मैं उनसे नावाकिफ थी। तो गौर फिक्र जो है बहुत ज्यादा जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें आपने फरमाया कि अक्लमंद आदमी के लिए लाजिम है कि वो अपने वक्त को चार हिस्सों में तकसीम करे, एक हिस्सा जिसमें वो इबादत करे यानी फर्ज इबादत है, नफली इबादत है, यानी दिन का एक हिस्सा ऐसा हो जिसमें वो फर्ज इबादत करे, एक हिस्सा ऐसा हो जिसमें वो गौर फिक्र करे, और एक हिस्सा ऐसा हो जिसमें वो अपनी अपना मुहासबा करे, और एक हिस्सा चौथा हिस्सा ऐसा बताया कि जिसमें जो है वो गौर फिक्र करे, यानी चार हिस्से बताए और एक हिस्सा ऐसा जिसमें वो अपनी जरूरियात को पूरा करे, यानी एक में वो इबादत करेगा, एक में गौर फिक्र करेगा, एक में मुहासबा करेगा, चौथे में अपनी दुनिया की जो जरूरियात है जिंदा रहने के लिए उसे पूरा करेगा। तो चार हिस्सों में से अगर आप गौर करें तो तीन हिस्से एक तरह से इबादत में ही निकल रहे हैं और एक हिस्सा है जो दुनिया की जरूरियात पूरा करने के लिए बयान किया गया। लेकिन अगर हम गौर करें तो हमारे दिन का सारा हिस्सा ही बहुत से लोगों का ऐसा है कि वो दुनियावी जरूरियात को पूरा करने में निकल जाता है, लेकिन उसमें भी हम उससे भी फायदा उठा सकते हैं जब हम उस दौरान भी अल्लाह ताला के हम बयान करते रहें, गौर फिक्र करते रहें, तो हमारे दो काम इकट्ठे हो जाएंगे, हमारी दुनियावी जरूरियात जो हम पूरा करें वो भी लेके साथ में जिक्र रखता करके हम उस वक्त को जो है वो बेहतरीन बना सकते हैं। तो गौर फिक्र से जो है वो अल्लाह ताला का तारुफ मिलता है। आप दुनिया में देखें, जमीन आसमान है, सूरज चमकना है, हवाओं का चलना है, बारिश का आना है, उसको जब आप महसूस करेंगे, गौर फिक्र करेंगे तो फिर आपको बहुत अच्छा महसूस होगा और अल्लाह ताला की मोहब्बत आपके दिल में आएगी और अल्लाह ताला को अपने बहुत करीब भी महसूस करेंगे। अब देखिए कितनी सब्जियां हैं, फल हैं जो हम खाते हैं, कैसे खूबसूरत रंग हैं, कैसे उनके बीज हैं, हर पौधे का आप कह लें कि सब्ज रंग के होते हैं लेकिन हर सब्ज रंग में एक शेड है, हर दरख्त का पत्ता जो है उसका डिजाइन चेंज है, हर फल की पैकिंग चेंज है, जायका चेंज है, रंग चेंज है, और एक ही फल के अंदर कितने शेड्स हैं रंगों के, सुभान अल्लाह। तो ये गौर फिक्र करने से जो है ना फिर इंसान के अंदर एक नुसरत भी आती है, इसलिए कहा गया कि अल्लाह ताला के इनामात और एहसानात पर गौर फिक्र किया जाए। जो शख्स अल्लाह रब्बुल इज्जत का ईमान, तो वो अच्छा जो है वो बड़ी खूबसूरती के साथ जो है खताती कर रहा था, मतलब पेन के साथ लफ्जों को, और अभी को इतना अच्छे अंदाज में लिखा था, तो मैंने उस वीडियो को देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा, मतलब दिल में को एक वो वीडियो निभाई और मैंने उसे बार बार देखा कि कितनी कितनी महारत अल्लाह ताला ने जो इस बंदे को दी है, और छोटा सा बच्चा है अभी, कितना खूबसूरत पढ़ भी रहा है और साथ साथ वो लिख भी रहा है। तो शायद मैंने अल्लाह ताला से उस वक्त दुआ भी नहीं की थी जो मुझे याद पड़ता है, लेकिन बस एक वो विश थी और एक मोहब्बत थी और बड़ा अच्छा लगा वो कि कितना अच्छा लग रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त अल्लाह की रहमत से, तौफीक से अल्लाह ताला ने मेरे लिए ऐसे रास्ते बनाए, मेरे दिल में ऐसी विश डाली, मुझे ऐसे लोगों से मिला दिया कि आज मैं भी कलम के साथ अल्लाह ताला के कलाम को अल्हम्दुलिल्लाह लिख सकती हूँ। बहुत अच्छा नहीं, लेकिन वो एक जो विश थी, वो एक जो ख्वाहिश थी आई उस वीडियो को देखकर, और मैं आज सोच रही थी मतलब कि अल्लाह ताला से मैंने मांगा नहीं, नहीं लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे अता कर दिया। और ऐसे कई जिंदगी में ऐसे कई मामला होते हैं, बाजू का कोई दुआएं होती है जो हम बहुत अरसे से मांग रहे होते हैं लेकिन अभी तक तो कबूल नहीं हुई होती, लेकिन कुछ ऐसी होती कि ख्याल ही गुजरता है तो अल्लाह ताला वो हमें अता कर देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें हमेशा अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बनकर ही रहना चाहिए और अल्लाह ताला के एहसानात को जो है ना महसूस करना चाहिए। फिर अल्लाह ताला के अदब के तकाजे में है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, ये अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है और अल्लाह ताला ने इसका हुक्म भी दिया है। नेमतों का शुक्र ये है कि उनको उसी तरह इस्तेमाल किया जाए जैसे रब ने हुक्म दिया है, इसी से अल्लाह ताला मुझे बरकत भी देता है। शुक्र गुजारी ये है कि अल्लाह ताला के सामने खुद को थकाया जाए, उसकी मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी जाए और उसके दीन पर अमल किया जाए। अब देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हमें हदीस मिलती है, जब हजरत आयशा से उनके ने उनसे सवाल किया कि अल्लाह ताला ने तो आपके लिए पिछले सब गुनाह माफ़ फरमा दिए हैं, आप फिर भी इतनी इबादत करते हैं, आपके पाँव सूज जाते हैं, आपके टांगों में वर्म आ जाता है, तो एक सवालिया अंदाज में हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने हमें पूछा। तो
उस पर आपने कहा कि मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बन जाऊँ। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुक्रगुजारी के तौर पर इतनी तवील जो वो इबादत करते, इतने लंबे नफल पढ़ते कि पांव सूज जाते। तो शुक्रगुजारी जो है वो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। अल्लाह ताला की नाफरमानी ना कीजिए, अल्लाह ताला के अदब का तकाजा। अगर हम अल्लाह ताला की नाफरमानी कर लें इसका मतलब है कि हम अल्लाह ताला की बेअदबी कर लें, हमने अल्लाह ताला के अदब के अंदर कमी कर दी। अल्लाह ताला की नाफरमानी ना कीजिए। अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है कि मोमिन ये यकीन रखे कि मेरे रब को सारे हालात का इल्म। अल्लाह ताला के आलिम होने का जिस शख्स को शोर होता है उसके दिल में फिर अल्लाह ताला का रुख बहता है। जो अल्लाह ताला की नज़रों को हर वक्त महसूस करते हैं कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं, मैं अकेले में हूँ, अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं, मैं क्या सोच रही हूँ, अल्लाह ताला देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, मैं मेरे दिल में जो ख्याल आया वो अल्लाह ताला के इल्म में, अल्लाह ताला की ज़ात जो अल्लाह ताला ने अपना तारुफ फरमाया आला अलीम, उसमें ऐसी वुसअत है कि हमारी सोच भी नहीं वहाँ जा सकती। फिर अल्लाह ताला की हैबत, अस्मत और वक़ार का शऊर दिल की गहराइयों में उतरता है जब अल्लाह ताला के अलीम होने का यकीन हो जाता है। इसका नतीजा क्या निकलता है कि मोमिन फिर उसकी नाफरमानी करते हुए शर्मिंदगी महसूस करता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने अपनी अजमत का एतकाद न रखने पर हैरत का इजहार किया। सूरह नूह की आयत नंबर 13 और 14 में आता है। अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है कि इंसान सारी कामयाबियों और इनामात को अल्लाह ताला की तरफ और उयूब और नकायस को अपनी तरफ मंसूब करे। ये बड़ी खास बात है कि जो भी कुरान में भी आता है, अल्लाह ताला कहते हैं जो भी खैर तुझे पहुंची है वो मेरी तरफ से है और जो भी नुकसान तुझे पहुंचा है वो तेरे हाथों की कमाई है। और वाकई ऐसा होता है, अगर जब हम कभी नुकसान होते हैं ना हमें, तो हमने ही कहीं गलत कदम उठाया होता है जिसके नतीजे में हमें नुकसान होता है या परेशानी होती है, गम लाहक होता है। तो जितनी भी कामयाबियां हैं, इनामात हैं, वो अल्लाह ताला की रहमत से हैं, तौफीक से हैं। अगर अब मैं बोल रही हूँ तो ये अल्लाह ताला की तौफीक है, अल्लाह ताला के एहसान है कि अल्लाह ताला मेरी जुबान से ऐसे अल्फाज निकाल रहे हैं जो आपके दिल पे उतर रहे हैं। और फिर ये कि आपके दिल पर अगर अच्छी बात असर कर रही है तो वो भी अल्लाह का एहसान है। बाज़ औक़ात दिल इतने सख्त हो जाते हैं कि नेकी की बातें असर ही नहीं करती। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी हर इनाम और भलाई को जो है वो अल्लाह ताला की तरफ मंसूब किया है। अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है कि उस पर तवक्कुल किया जाए। जो शख्स यकीन रखता है कि अल्लाह ताला कुदरत रखने वाला है और वो उससे भाग नहीं सकता और ये किसी का कोई जाए पनाह नहीं, तो अपने मामला अपने रब के सुख कर देता है और उसी पर भरोसा करता है। जिससे हमें भी अल्लाह ताला पर भरोसा करना चाहिए। हमें दुआ मिलती है हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु वह हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। जब आपको कोई भी रास्ता नजर ना आ रहा हो, परेशानी हो, मसाइल हल ना हो रहे, तो ये दुआ करनी चाहिए, अल्लाह ताला मेरे लिए आप ही काफ़ी है, मैंने अपने तमाम मामला आपके खुद कर दिए, तो आप ही हल निकालिए। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी ऐसी ही दुआ मांगी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ये दुआ मांगा करते थे। तो हमारे लिए भी ये है कि हम भी ये दुआ मांगे जब हमारे लिए कोई रास्ता हो कि अल्लाह ताला हमने तुझ पर ही तवक्कुल किया, आप ही रास्ता निकालिए। अल्लाह ताला से उम्मीद बांधना उसके अदब के तकाजों में से है। वो शख्स अपने रब से उम्मीद बांध सकता है जो ये गौर फिक्र करता है कि मेरे सारे मामला अल्लाह ताला की रहमत की वजह से हैं। ये सोच इंसान के अंदर उम्मीद पैदा करती है। हकीकत ये कि रब की रहमत हर चीज को घेरे हुए। जी इंशाल्लाह मैं आपको शेयर कर दूंगी। यहाँ क्या है कि अल्लाह ताला से उम्मीद बांधनी चाहिए, खैर की उम्मीद, अच्छा गुमान रखना चाहिए। जो आप दुआ कर रहे हैं उसकी कबूलियत की उम्मीद रखें, जो आप इबादत कर रहे हैं उसकी कबूलियत की उम्मीद रखें, और अल्लाह ताला से उम्मीद रखें कि अल्लाह ताला आपका मुस्तकबिल अच्छा करेंगे। आपने जो गुनाहों पर पिछले वक्त पे तौबा मांगी, उम्मीद रखें अल्लाह ताला ने आपके गुनाहों को माफ़ फरमा दिए। फिर अल्लाह ताला की पकड़ का खौफ रखना उसके अदब के तकाजों में से है। जो शख्स इस पर यकीन रखे कि अल्लाह ताला की पकड़ बड़ी सख्त और उसका इंतकाम शदीद है और वो जल्दी हिसाब देने वाला है, वो अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं कर सकता। इसलिए जहाँ हमें अल्लाह ताला की मोहब्बत, अल्लाह ताला की रहमत का शऊर है, वहीं पे हमें अल्लाह ताला के इंतकाम और अल्लाह ताला के गज़ब को भी ज़हन में रखना चाहिए ताकि हम गुनाहों से बचें। और तकवा भी यही, तकवा की तारीफ भी यही है कि अल्लाह ताला के इनामात के शौक में, जन्नत के शौक में अच्छे अमाल करना और अल्लाह ताला के अज़ाबों से डरते हुए उसके रोके से रुक जाना, ये तकवा है। फिर अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है कि ईमान वाला अपनी इबादत को हकीर समझे। यानी आप देखें रमज़ान में बहुत से लोग जो बहुत इबादत करते हैं, कुछ लोगों ने जैसे इतकाफ़ भी किया,
अब इसका मतलब ये नहीं है कि जो इन्होंने एतकाफ किया है या जिन्होंने नमाज तरावी पढ़ी पूरा रमजान, वो ये समझे कि जो जिन्होंने तरावी नहीं पढ़ी ये तो गुनाहगार हैं, हम तो नेक हो गए, ये हमने तो रमजान का हक अदा कर दिया, इन्होंने तो किया नहीं। यानी किसी को हम जज ना करें और अपनी इबादत को हम हकीर ही समझे, कम ही समझे कि अभी मजीद हो सकती थी लेकिन मैंने कमी कर दी, उसमें बेहतरी की कोशिश करते रहना चाहिए। अब देखिए अल्लाह ताला जो है ना वो ये नहीं देखते कि किसने कितनी ज्यादा इबादत की है, अल्लाह ताला इखलास देखते हैं, और अल्लाह ताला के आप कह लें कि नजदीक, अल्लाह ताला के नजदीक जो एक छोटी सी मामूली सी नेकी भी ऐसी हो सकती है कि अल्लाह ताला उसकी वजह से इंसान को जन्नत में दाखिल करते हैं। बाज़ुकात एक छोटा सा मामूली गुना भी अल्लाह ताला के नजदीक इतना बड़ा हो सकता है कि अल्लाह ताला उस इंसान को नेकियों के बावजूद, लेकिन वो गुना इतना बड़ा अल्लाह ताला के सामने हो कि अल्लाह ताला उसे दोज़ख में डाल दे। जैसे हदीस में भी आता है कि एक इंसान के जैसे जूते के तस्मे है ना, कि तस्मों की तरह एक इंसान के नजदीक जो है वो जन्नत थी, लेकिन उसने ऐसा अमल किया कि वो दोज़ख में चला गया, और जूते के तस्मों की तरह एक इंसान के करीब दोज़ख थी लेकिन उसने ऐसा अमल किया कि वो जन्नत में चला गया। तो नेक अमल करके हमें गुरूर, अपने आप को नेक पारसा नहीं समझ लेना चाहिए, फिर भी हमें डरते रहना चाहिए, उम्मीद भी रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला मेरी नेकियों को कबूल फरमाएंगे, लेकिन डरते इस नीयत से जाना चाहिए कि रयाकारी ना हो जाए, हम अपने आप को बड़ा ना समझ लें और दूसरों को हकीर ना समझें। हमें क्या पता दूसरा भी इबादत कर रहा हो लेकिन हमारे सामने ना कर रहा हो, ठीक है ना। इसी एहसास की वजह से फिर इंसान के अंदर जब आजिजी आती है, इंकसारी पैदा होती है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की सुनत हमारे सामने है कि जब वो अल्लाह ताला का घर तमीर कर रहे थे, कैसी इंतसारी और तवाज़ो थी उनके अंदर, और मुसलसल ये दुआ कर रहे थे, रब्बाना तक़बल मिन्ना, ये हमसे कबूल फरमा लीजिए, जबकि अल्लाह ताला इतने लोगों में उन्हें मुंतखब किया अपने घर की तमीर के लिए, के बावजूद उनके अंदर ये नहीं थी कि भाई देखे हमें अल्लाह ताला ने जो है वो कबूल कर लिया, हम तो अल्लाह ताला का घर बना रहे हैं। नहीं, फिर भी आजिज़ी, इंकसारी और दुआएं साथ साथ शामिल है। नेक अमाल पर अजर सवाब की उम्मीद ना रखना बेअदबी है। तो नेक अमाल पर अल्लाह ताला से अजर सवाब की उम्मीद रखनी है। अगर इंसान अल्लाह ताला की अतात इख्तियार करे मगर ये गुमा रखे कि उसकी अतात और इबादत कबूल नहीं करेगा तो ये बेअदबी है। अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है कि उसी को नफा नुकसान का मालिक समझा जाए। जो शख्स किसी और को नफा नुकसान का मालिक समझता है, उससे खौफ खाने लगता है, उसके डर को दिल में जगह देता है, उसका गुलाम बन जाता है, तो ये बेअदबी में आता है। ये सब चीजें अल्लाह ताला के लिए होनी चाहिए। हमारे दिल में खौफ सिर्फ अल्लाह ताला का होना चाहिए, डर अल्लाह ताला का होना चाहिए, ना कि दूसरे लोगों का। दूसरे लोग हमें नुकसान अगर पहुंचाते हैं तो उसके लिए भी हमारे पास चाहते हैं कि हम अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाए, हम ऐसी दुआएं पढ़ें जो शरीरों के शर से या दुश्मनों की दुश्मनी से हमें बचा सके। अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है कि गुनाहों पर शर्मिंदगी होनी चाहिए, और फिर अल्लाह ताला से जब गुनाहों पर शर्मिंदगी होगी तो अगला स्टेप देखेंगे ना, हम अल्लाह ताला से तौबा करेंगे, और तौबा की शरायत आप जानते हैं कि सबसे पहले एक गुनाह पर शर्मिंदगी है, फिर उस गुनाह को दोबारा न करने का इरादा है, और फिर अल्लाह ताला से सच्ची तौबा करना है। तो ऐसी तौबा फिर अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। अल्लाह ताला के अदब का तकाजा है कि उससे गुनाहों पर तौबा कीजिए, क्योंकि इंसान जब गुनाह करने पर तौबा करता है तो अल्लाह ताला माफ़ फरमा देते हैं, और गुनाहों पर माफ़ी के हवाले से बहुत सी अहादीस मिलती है, बहुत ज़्यादा। यहाँ तक कि हमें मिलता है कि अगर किसी के समंदर की जा के बराबर भी गुनाह है, अगर वो भी अल्लाह ताला से तौबा करता है, अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों को माफ़ कर देता है, लेकिन बस अल्लाह ताला कहते हैं मेरा बंदा मेरे तरफ आए और सच्ची तौबा करे। हदीस में आता है कि अगर अल्लाह ताला जो है वो हर रात अपना हाथ फैलाते हैं कि दिन में तौबा करने वाले जो है वो, और सॉरी गुनाह करने वाले उनसे तौबा कर लेंगे, उन्हें माफ़ फरमा दो। और हमें हदीस में भी आता है कि मौत के आने से पहले पहले तक, यानी घर घर आने से पहले पहले, जब जान जो है वो गले तक पहुंच जाए उससे पहले पहले तक जो भी तौबा करेगा, अल्लाह ताला काफी भी अगर मुशरिक भी तौबा कर लेगा तो अल्लाह ताला उसे माफ़ फरमा देंगे। तो तौबा के दरवाजे जो है वो खुले हैं। अल्लाह ताला के अदब का तकाजा ये कि सबसे बढ़कर अल्लाह ताला से मोहब्बत रखी जाए, अल्लाह ताला से मोहब्बत को भी सीखना पड़ेगा जब हम अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में जानेंगे। अल्लाह ताला की मोहब्बत को जानने का सबसे आसान रास्ता अल्लाह ताला के अस्म व सिफात का इल्म हासिल करना है।
जिस जात से हमें मोहब्बत करनी है तो उसका तारुफ जब हमारे पास होगा तभी मोहब्बत होगी ना। आप दुनिया में भी देखें, अगर आपके क्लास में से आप किसी एक शख्स से दोस्त बनाते हैं, एक शख्स से मोहब्बत रखते हैं, तो उसकी कोई खास सिफत ही आपको अच्छी लगे ना, या कोई वो मेंटली तौर पे आपसे मिलता जुलता है, या उसकी कुछ अच्छी आदत थी जिसके से आपने उसको सब लोगों में से उससे मुंसिब किया अपनी दोस्ती के लिए। तो आपने पहले उससे जाना फिर दोस्ती की, ऐसा नहीं होता कि पहले दोस्ती कर लिया फिर उसे जाने। तो अल्लाह ताला से भी अगर हम कहते हैं कि हमें मोहब्बत करनी है तो हमें अल्लाह ताला का तारुफ पहले लेना चाहिए। हमें सही मायनों में अल्लाह ताला की जात का तारुफ नहीं है जैसा होना चाहिए। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में कहते हैं, इन्होंने हक की ना अदा किया जैसा कि हक अदा करना चाहिए था। तो सही मायनों में अल्लाह ताला का हक अदा करने के लिए जरूरी है कि हम अल्लाह ताला की जात का जो है वो इल्म हासिल करें। तो आपके कमेंट्स देख लेती हूँ, और कुछ सवाल आए हैं शायद। फाइका ताहिर ने सर फाते की आज भेजी है, लोगो अल्लाह की नेमत याद करो जो तुम पर है, क्या अल्लाह किस्मत कोई पैदा करने वाला है जो तुम्हें आसमान और जमीन से रिस्क देता हो, उस किस्मत कोई माबूद नहीं, तो तुम कहाँ बेकार जाते हो। बिल्कुल अल्लाह ताला सवालिया अंदाज में पूछ रहे हैं, क्या कोई और है मेरे अलावा जो आसमान और जमीन से तुम्हें रिस्क देता हो, तो हमारा जवाब नहीं है, कोई भी नहीं रिस्क देता अल्लाह ताला किस्मत। अल्लाह ताला कहते हैं कि क्यों बहकाए जाते हो, सही रास्ते की तरफ क्यों नहीं आ जाते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता गोया वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं। बिल्कुल लोगों का भी शुक्रिया अदा करना चाहिए और अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा करना चाहिए। हीरा उमेर का कमेंट है, बहुत खूबसूरत बात है कि जस्ट अल्लाह से डरते रहो और ये फील करो अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह हमें हिदायत दे, हिदायत देने के बाद हमारा दिल न फेरे। बिल्कुल आमीन, बेशक अल्लाह माफ़ करने वाले हैं और तौबा करने वालों को पसंद करते हैं। बिल्कुल दुआ आपके साथ सेंड कर दी है एक साथी ने, बारकल्ला, मुत्तकीन ने सेंड की है, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। उम्मीद है आज के सेशन से आपको फायदा हुआ होगा इंशाल्लाह। तो आज के बाद अल्लाह ताला के अदब को खुसूसन ज़हन में रखना है, गुनाहों से बचना है, अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना है, नेमतों पर गौर फिक्र करना है। कल का सेशन, अभी मेरे ज़हन में आया कि कल का सेशन हम अल्लाह ताला की मोहब्बत पे रख देते हैं इंशाल्लाह, क्या कहते हैं आप लोग। इंशाल्लाह ठीक है जी, इंशाल्लाह ठीक है, इंशाल्लाह इसी पे हम रख लेते हैं। سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.